Hi friends, Assalamu alaikum. How are you all? Welcome to my YouTube channel Cook with राहे। तो आज हम बनाएंगे मसाला बिरयानी। तो आइए देखते हैं कि मैंने मसाला बिरयानी किस तरह से बनाई है। तो सबसे पहले हमने चिकन ले लेना है, उसको अच्छे से मैंने वॉश कर लिया था। उसके बाद हमने कुछ ड्राई मसाले लेने हैं जिनको हमने पीसना है। सबसे पहले मैंने 2 इलायची, 1 दालचीनी का टुकड़ा, जावित्री, बड़ी इलायची ली है, बादियान का फूल लिया है। मैंने 15-20 काली मिर्चें ली हैं, 1 टेबलस्पून मैंने सौंफ, 1 टेबलस्पून मैंने जीरा, मैंने 7-8 ली है लौंग, 1 बादियान का फूल और 1 जायफल का टुकड़ा, हाफ टुकड़ा लिया है मैंने। इन सबको हमने ग्राइंडर में फाइन पीस लेना है। और मैंने कुछ 7-8 करीब हरी मिर्चें ली हैं, इनको भी हम पेस्ट बनाएंगे। तो चलिए हम पहले इन मसालों को पीस लेते हैं। तो हमने अपने मसालों को मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर दिया है और हम इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। इस तरह से आप इसको एक बोल में निकाल लीजिएगा। एक बहुत ही खुशबूदार बिरयानी मसाला बनकर तैयार हुआ है। अब मैं उसी ही जार में अपनी हरी मिर्ची का पेस्ट बना लूँगी। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको भी हम फाइन पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए हमने हरी मिर्ची का इस तरह से पेस्ट बना लिया है। अब हम कुछ पाउडर्ड मसाले लेंगे जो हमारे चिकन की ग्रेवी बनाने के लिए यूज़ होंगे। तो मैंने सबसे पहले पाउडर्ड मसालों में लिया है 1 चम्मच मैंने ली है लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच मैंने लिया है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, 1 से 2 चुटकी मैंने लिया है रेड फूड कलर, आधा चम्मच मैंने ली हल्दी, स्वाद अनुसार नमक, 1 चम्मच भर के मैंने लिया है सूखा धनिया और मैंने आधा चम्मच लिया है गरम मसाला। तो हम इन सभी मसालों को अपने वॉश किए हुए चिकन में डाल देंगे। अब इसमें मैं ऐड करूंगी 2 चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसमें हम 1 बोल भर के डालेंगे दही। दही से हमारा चिकन बहुत ही जूसी और अच्छा बनकर तैयार होगा। फिर मैंने जो हरी मिर्ची का पेस्ट बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे। अब मैं इसमें डालूंगी हमारा बिरयानी मसाला। अब बिरयानी मसाला मैंने करीब 1.5 चम्मच डाला है। इसके ऊपर मैंने डाले हरे धनिया। आपके पास पुदीना है तो आप वो भी डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं था। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप कम से कम इस मैरिनेशन को 15 से 20 मिनट रखिएगा। अगर आपके पास टाइम है आप 1 से 2 घंटा भी रख सकते हैं। हमने एक पैन लिया, उसमें अपना ऑयल गरम कर लिया है। मैंने यहाँ पे 2 मीडियम साइज़ की प्याज को कट कर लिया था। हम इन सबको अपने ऑयल में डाल देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई करेंगे। आप इसको बीच बीच में चलाते रहिएगा ताकि ये जले नहीं। ये देखिए हमारी जो प्याज है वो गोल्डन फ्राई हो गई है। हम इस प्याज में से हाफ निकाल लेंगे जो हमारी गार्निशिंग के लिए यूज़ होगी, और इसमें से ही मैं थोड़ा सा ऑयल भी निकाल लूँगी जो हमारी गार्निशिंग में यूज़ की जाएगी जब बिरयानी को हम दम लगाएंगे। अब इस एक प्याज में हमने अपने चिकन को जो मैरिनेशन किया हुआ था उसको हमने ट्रांसफ़र कर दिया है और हम इस चिकन को अच्छे से पका लेंगे। हमने इसको 70 to 80% कुक करना है। दूसरी साइड हम अपना चावल उबालने के लिए पानी को रख देते हैं। इसमें मैंने 2 तेज पत्ते, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 1 इलायची और 2 से 3 लौंग डाली थी। और चावल खिले खिले रहे इसलिए मैंने इसमें रिफाइंड ऑयल 1 चम्मच और 1 मैंने नींबू का रस और नमक डाला था। इसमें हमने स्वाद के लिए हरी मिर्ची भी डाल दी, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है आपके चावलों में।
इधर मैंने बासमती राइस को भिगो के रख दिया था। मैंने करीब 2 गिलास के करीब जो है चावल लिए थे। 1 घंटे के करीब मैंने भिगो दिया था। आप चाहो तो बिरयानी सेला चावल भी ले सकते हो, बासमती सेला चावल। फिर मैंने इसको अपने बॉईल किए हुए पानी में डाल दिया और इसको अच्छे से मिक्स कर दिया दम लगाने के लिए। इधर हमारा चिकन भी भून रहा है। आइए हम अपने चावल को चेक करते हैं। ये देखिए हमारे जो चावल हैं 70 to 80% कुक हो चुके हैं। इसमें से मैंने 1 कप पानी निकाल लिया था क्योंकि हम बाद में चावलों को दम लगाएंगे, उसके लिए हमारा यूज़ होगा। फिर हमने अपने चावल का पानी सारा निकाल लिया था छलनी में। इधर हम अपना एक भगोना लेंगे, उसमें पहले मैंने लेयर लगाई है चिकन की। आप चाहो तो 1 लेयर भी लगा सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे 2 लेयर्स लगाई हैं। फिर मैं इसमें अपने चावल डालूंगी 1 लेयर। इसके ऊपर हम डालेंगे अपनी फ्राई की हुई प्याज और थोड़ा हरी धनिया की पत्ती। सेम प्रोसेस हमने करना है। हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर डाला। अब इसमें हमने फिर से चिकन अपना ऐड कर दिया, जो भी हमारा लेफ्ट ओवर था। फिर से हम सेम प्रोसेस करेंगे। इसमें बाकी सारे बचे हुए चावल हम इसमें ऐड कर देंगे। इसमें हम डालेंगे अपनी फ्राई अनियन, हरे धनिया की पत्ती। आप पुदीने का यूज़ भी कर सकते हो। फूड कलर और जो हमने ऑयल निकाला था वो डाल दिया हमने इसमें। 2 चम्मच मैंने देसी घी का यूज़ किया है। इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है बिरयानी में। और जो हमने पानी निकाला था वो डाल देंगे ताकि हमारे चावल को दम लगेगा तो उसमें यूज़ होगा। मैंने कपड़ा ढककर ऊपर से इसकी लिड लगा दी थी और इसको 15 से 20 मिनट तक के लिए दम दिया था। क्योंकि हमारे चावल और चिकन पहले से ही 80% कुक था, तो इसलिए हमने 15 से 20 मिनट तक इसको दम लगाया था। आइए देखते हैं हमारी बिरयानी। देखिए बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। इसको आप 10 से 15 मिनट तक पकने के बाद छोड़ दीजिएगा। उसके बाद आप चेक कीजिएगा तो आपके चावल बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हो जाएंगे। ये देखिए आपने बिरयानी को हमने मिक्स कर लिया और हमारी बिरयानी गर्मा गर्म सर्व करने के लिए रेडी है। अगर आपको मेरे रायते की रेसिपी चाहिए तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप शॉर्ट्स में इसको देख सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।